हाय फ्रेंड, आप लोग कैसे हैं। हम आशा करते हैं कि आप लोग ठीक ही होंगे। तो देखिए, हम पकौड़ी बनाने जा रहे हैं अपने तरीक़ा से। ये चना का दाल भिगाए थे, चना का दाल है, पीस के डाल दिए थे फूलने के लिए। ये धनिया पत्ता है और उसके बाद देखिए मटर डाला हुआ है, आलू है और क्या कहते हैं फूल गोभी है, मिर्ची है और इसमें काला नमक और अजवाइन है, जीरा पाउडर है। ये देखिए फ्रेंड, हम मिक्स कर रहे हैं और हम बना के दिखा रहे हैं। आप लोग को कैसा लगता है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ये देखिए फ्रेंड, हम इसको अच्छा से मिक्स कर लिए हैं, बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसे बनाएंगे, कुछ देर फूलने के लिए रख देते हैं। 10 मिनट फूल जाएगा ना तो बहुत सुंदर बनेगा, खाने भी मज़ेदार लगेगा। आप इस प्रकार से बना के खाइए, देखिए कितना स्वाद भी मिलेगा और मज़े भी आएंगे खाने में। ये देखिए फ्रेंड, हो गया ना, मिल गया है। अब इसे हम 10 मिनट फूलने के लिए छोड़ देंगे। तो फ्रेंड, हम कढ़ाई में तेल डाल चुके हैं। आप कोई सा भी तेल यूज कर सकते हैं, हम तो सरसों का तेल यूज कर रहे हैं। तो फ्रेंड, 10 मिनट पूरे हो चुके हैं। ये देखिए कितने सुंदर से हो गया है। अब इसे हम देखिए डाल रहे, कढ़ाई में तेल भी गर्म हो चुका है। ये देखिए फ्रेंड, कितना अच्छा से लाल हो रहा है। तो फ्रेंड, एक बार ऐसे आप लोग ज़रूर बना के खाइए, देखिए कितना स्वाद आएगा। बहुत सुंदर बन गया, देखिए बहुत सुंदर सुंदर फूला भी है। ये देखिए देखिए फ्रेंड, हम आज एकदम कम कर दे रहे हैं। देखिए ये हो चुका है, इसका कलर बदल गया है। तो फ्रेंड, आप लोग ऐसे एक बार जरूर बनाए, देखिए कितनी सुंदर बना है। देखिए फूलने पे कितने अच्छे टूट भी जा रहा है। अभी तो गर्म है, हाथ जल रहा है। ये देखिए बहुत अच्छे से सब चीज़ किया है। ठीक है फ्रेंड, आप लोग ऐसे बना के ज़रूर खाइए एक बार। तब तक के लिए बाय बाय। फ्रेंड, सारा खाना स्टार्ट हो चुका है, बन चुका है। रोटी है, चावल है और दाल है। दाल भी दिखा रहे, एक मिनट। ये देखिए दाल है, ये
भाजी है और ये कद्दू आलू का सब्जी है और ये चटनी पीसे हैं और ये पकौड़ा है। आ जाइए।